Plus the complex compound. So something which is written inside the square bracket, right? For if I give example K4 Fe CN6, okay? So plus if I put this compound in water, how do you dissociate? 4K plus plus Fe CN6 4 minus. 4K plus plus Fe CN6 4 minus. Class, what this part is called as? Counter ion. Counter ions. इसको क्या बोलते हम लोग? Coordination sphere. या फिर coordination sphere, right? Yes. Class, it is made up of two parts. One part number one. Central metal atom. Central metal atom. Central metal atom or ion, right? Iron, yes. The central metal can be atom or iron. Mostly it is iron, but sometimes it can be atom also. Central metal, atom or metal ion, and remaining part is called as what? Ligand. Ligand. Okay. So यहाँ पे जो charge है, ऊपर, what is charge called as? Charge number of. Charge number of complex ion. बराबर है? Complex ion, yes. Charge yes. number of complex ion. Okay. यहाँ पे जो Fe के ऊपर charge होता है, उसको क्या बोलते हम लोग? Oxidation state of central metal atom. Oxidation state of central metal atom, right? Oxidation state, oxidation number of central atom. Good. Okay. So, class, suppose this central metal ion in this complex, this central metal ion is Fe2 plus. कैसे फाइंड किया हम लोगों ने? एक Fe है, 6 CN है, right? Yes. सब मिला के चार्ज कितना माइनस हो रहा है साइनाइड के ऑलवेज कैरीज माइनस वन चार्ज आपको माइनस करना है प्लस 2 तो एफ ही कैरीज प्लस 2 चार्ज तो क्लास सिंस इट इज पॉजिटिवली चार्ज आयन एंड आल्सो कंटेन वैकेंट डी ऑर्बिटल इट एक्ट एज लेविस एसिड एसिड राइट इट इज लेविस एसिड बिकॉज़ इट हैज वैकेंट डी ऑर्बिटल्स एंड आल्सो कैरी पॉजिटिव चार्ज तो इट इज लेविस एसिड तो ये लेविस एसिड है बराबर है एफ ही यस ओके यस एफ ही प्लस 2 तो इस So this Lewis acid, or central metal ion, is accepting how many electron pair? Six. So if you see Fe plus 2 accepting 6 electron pair, the class ये dotted line का मतलब क्या है? Plane. Plane. ये bond नहीं है, ये plane है. तो class ये एक plane है, हमने draw किया, तो एक bond यहाँ पे बन गया, right? Cn. This second bond. This is third bond. क्लास ये चारों एक ही प्लेन में एंगल कितना होगा 90 डिग्री 90 वन SEN अबाउ द प्लेन एंड वन CN वन बिलो बिलो द प्लेन ओके क्लास व्हाट इज ज्योमेट्री इज कॉल्ड एज ये शेप को क्या बोलते हैं ट्रायंगल शेप ट्रायंगल वेरी गुड और क्लास इस पूरे कॉम्प्लेक्स पे चार्ज कितना है माइनस 4 क्लास ऐसा दिखा दो चलता है पूरा ब्रैकेट ड्रॉ नहीं किया तो भी चलता है यहां पे मतलब जब मैंने शो द एंटायर स्ट्रक्चर लेटेस्ट शो इतना सा इट इज अंडरस्टूड ये पूरा ब्रैकेट है ठीक है माइनस 4 तो क्लास यहाँ पे Fe is Fe plus 2 is this Fe plus 2 ion is accepting how many electron pair 6 electron pair right 6 electron pairs so that 6 is called as the coordination number okay so class in given complex if all ligands are same kya bolte hum log homoleptic complex for example CO cobalt is there H2O 6 rest 2 3 plus क्लास यहाँ पे सबके सब लिगेंड कौन है वाटर तो ये कौन सा हो गया आपका होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स CO H2O thrice Cl thrice अब ये कॉम्प्लेक्स कौन सा हो गया हेटेरोलेप्टिक ओके तो क्लास आपने बोला यहाँ पे चार्ज क्यों नहीं देखेंगे क्लास उसके पीछे बहुत सिंपल लॉजिक है देखेंगे हम लोग तो CO यहाँ पे क्या चार्ज है कोबाल्ट के ऊपर is okay what is charge number of this complex plus 3 right plus 3 iska kitna hai 0 okay plus the homoleptic complex and heteroleptic complex any doubt here kuch puchna aapko yes class ya fir main aage badhu yes chalo abhi hum log dekhte hain type of ligands types of ligands agla ligand kya hota hai जो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है किसको सेंट्रल मेटल आयन को बराबर ना यस तो टाइप्स ऑफ लिगेंड तो लिगेंड इज डोनर एटम
Yeah, ligand is donor group. Types of ligands. Plus अभी देखो यहाँ पे समझो मेरे पास है H2O aqua. प्लस यहाँ पे वाटर के पास कितना लोन पेयर है ऑक्सीजन के पास टू प्लस यहाँ पे एक ऑक्सीजन है बरा एक ऑक्सीजन उसके बाद दो लोन पेयर है तो प्लस एक एटम के पास कितना भी लोन पेयर हो देख कितना सकता है वो सिर्फ एक one. तो थोड़ा सा मतलब कंफ्यूज है ये सिंगल ऑक्सीजन है अकेला ऑक्सीजन राइट yes. एक एटम के पास कितना भी लोन पेयर हो वो कितना दे सकता है सिर्फ एक फॉर एग्जाम्पल मैं लेता हूँ क्लोराइड आयन सीएल माइनस क्लोराइड के पास कितने लोन पेयर है एक दो चार पांच चार लोन पेयर है बच्चे लोग सीएल माइनस के पास क्लोरीन एटम में 17 होता है राइट टू कॉमा एट कॉमा सेवन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन के नीचे आ जाता है एक इलेक्ट्रॉन उसके और आ गया राइट इलेक्ट्रॉन यस सर उसके पास चार लोन पेयर है पर दिस इज सिंगल आइटम कैन डोनेट ओनली वन लोन पेयर सो द लिगैंड व्हिच कैन डोनेट ओनली वन इलेक्ट्रॉन पेयर और कैन फॉर्म ओनली वन कोऑर्डिनेट बॉन्ड विद द सेंट्रल मेटल आयन इज कॉल्ड एज द मोनो डेंटेड लिगैंड क्या बोलते हैं इसको हम लोग मोनो डेंटेड लिगैंड थोड़े मोनो डेंटेड लिगैंड व्हिच कैन डोनेट ओनली वन इलेक्ट्रॉन पेयर टू द सेंट्रल मेटल आयन राइट एज अ मोनो डेंटेड लिगैंड ओके क्लास ये बताओ ये कैसा होगा एनएच थ्री अमोनिया मोनोडेंटेड होगा वेरी गुड ओके कुछ और क्वेश्चन देखते हैं मोनोडेंटेड का ये क्या होगा मोनोडेंटेड होगा तो क्लास आपको कुछ एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग चीज बता दो ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा जो स्पेशली जेडबल एंड नीट वाले लोग प्लस एनओ थ्री के पास प्लस नाइट्रोजन के ऊपर भी लोन पेयर होता है बराबर है यस ऑक्सीजन के ऊपर भी लोन होता पेयर होता है राइट यस हां तो प्लस तो भले इसके पास क्या है दो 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 आइटम नाइट्रोजन भी ऑक्सीजन भी है प्लस समझो फॉर एग्जांपल मेरे पास मेटल है अब मैं नाइट्रोजन डोनेट करना चाहेगा राइट तो ऑक्सीजन को डोनेट करना तो आपको उसके स्ट्रक्चर को क्या करना पड़ेगा बेंड करना पड़ेगा ऑक्सीजन को भी डोनेट करवाने के लिए तो ये पॉसिबल नहीं है तो इट इज नॉट पॉसिबल टू बेंड दिस इतना स्मॉल स्ट्रक्चर को बेंड करना पॉसिबल नहीं है तो क्लास यहाँ पे क्या होता है मेटल आयन को कभी कभी सिर्फ नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन पे डोनेट करेगा राइट या कभी कभी डिपेंड ऑन द रिक्वायरमेंट एनओ टू लेते चलो एनओ थ्री नहीं कभी कभी ऑक्सीजन एक मिनट बता दो मैं वापस बताता हूँ डोंट वरी मुझे समझ में आ गया आपका प्रॉब्लम चलो यहाँ पे मेरे पास कौन सा लिगैंड है एनओ टू माइनस कौन सा है एनओ टू माइनस एनओ टू माइनस का दो दो डोनर है कौन सा है एक डोनर ऑक्सीजन नाइट्रोजन है जो लोन पेयर दे सकता है दूसरा कौन है ऑक्सीजन तो ये दोनों भी इलेक्ट्रॉन पेयर दे सकते हैं नाइट्रोजन भी ऑक्सीजन भी तो क्लास दो दो डोनर होने के बाद भी इलेक्ट्रॉन पेयर दे कौन सकता है मेटल को कोई तो एक ही या तो नाइट्रोजन देगा तो नाइट्रोजन अपना लोन पेयर देके कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा मेटल के साथ ठीक है या फिर ऑक्सीजन ऑक्सीजन करेगा तो मेरा ONO और NO2 एक ही चीज है ना यस यस तो क्लास ये लिगैंड इसके दो दो डोनर एटम है राइट नाइट्रोजन भी और ऑक्सीजन ऑक्सीजन भी बट एट अ टाइम ओनली वन कैन डोनेट इलेक्ट्रॉन पेयर पर एक समय पे एक ही डोनेट कर सकता है या तो नाइट्रोजन या तो ऑक्सीजन प्लस दैट लिगैंड इज कॉल्ड एज अ एम्बीडेंटेड लिगैंड क्या बोलते हैं इसको एम्बीडेंटेड ला एम्बिग्यूअस मतलब समझते हैं इंग्लिश शब्द एम्बिग्यूअस ये वर्ड का मतलब एम्बिग्यूअस एम्बिग्यूअस मतलब कुछ क्लियर नहीं है राइट इसलिए इसको बोलते हैं एम्बीडेंटेड वी कॉल सच लिगैंड एज व्हाट ambidentated ligand sir ambidentated nucleophile se example similar hai kaun sa ambidentated nucleophile nucleophile ha same same nucleophile ha usi tarah se thoda bahut hai par yahan pe ligand chalo main dusra example deta hu matlab aapko ye malum hai scn thiocyanidine scn to yahan pe abhi donor do hai kaun hai sulfur bhi aur
नाइट्रोजन भी है, कार्बन तो नहीं कर सकता डोनेट, तो इस मॉलिक्यूल का दो डोनर है सल्फर और नाइट्रोजन, तो मेटल को इलेक्ट्रॉन कौन दे सकता है, मेटल आयन को एक सल्फर भी दे सकता है नाइट्रोजन HCN या फिर आपने ऑर्गेनिक सिग्नल का साइनाइड आइसोसाइनाइड यस ये साइनाइड है और ये आइसोसाइनाइड है, मॉलिक्यूल सेम है, डिफरेंस क्या है एक ओरिएंटेशन में, ओरिएंटेशन में प्रॉब्लम है, यहाँ पे सल्फर ने मेटल को इलेक्ट्रॉन पेयर दिया और यहाँ पे सेकंड केस में किसने दिया नाइट्रोजन, तो लिगैंड हैज मोर देन वन डोनर राइट, बट एट अ टाइम ओनली वन कैन डोनेट इलेक्ट्रॉन पेयर एट अ but only one can know electron center atom ion, we call it ligand as what, ambidentally ligand okay class is clear aapko ambidentally ligand sir iska definition batao if ligand has two or more donor right atoms but in forming complex only one donor atom is attached to metal ion at given time will it be yahan pe yes if ligand has two or more donor atoms but in forming complex only one donor atom attached to the metal at given time, right? Then it is called, boliye, ambidentated ligand. Ligand. So, दो एग्जाम्पल इसके अपने पूरे क्लास में, एक है NO2 और दूसरा कौन सा है HCN, right? आयोसाइन. दो एग्जाम्पल बाहर करो अब NO2 and HCN. तो क्लास अब बोलोगे फिर यहाँ पे भी तो एक ही डोनेट कर रहा था राइट, ऑक्सीजन ही डोनेट कर रहा था, पर क्लास ऑक्सीजन दो दो नहीं है, अकेला है ना डोनेट करने वाला, यहाँ पे कैसा है एम्बिडेंटेड में उसके दो ऑप्शन है कौन, नाइट्रोजन भी और ऑक्सीजन भी, पर एक टाइम पे वो एक ही ऑप्शन यूज कर रहा है, तो नाइट्रोजन तो ऑक्सीजन, समझा डिफरेंस बिटवीन एम्बिडेंटेड एंड देन इट इज कॉल्ड एज व्हाट एम्बिडेंटेड लिगैंड, ओके क्लियर है सब लोग को एम्बिडेंटेड लिगैंड, कौन सा HCN एंड NCS, ये पहला एग्जाम्पल है, दूसरा NO2 एंड ONO, दोनों मॉलिक्यूल सेम है सिर्फ क्या उनका ओरिएंटेशन डोनर ग्रुप अलग अलग है, ठीक है मतलब दो अलग अलग डोनर डोनेट करेंगे, यहाँ पे ऊपर साइनाइड करेगा या तो नाइट्रोजन करेगा और नीचे नाइट्रोजन करेगा या तो ऑक्सीजन, ठीक है तो क्लास कॉल्ड एम्बिडेंटेड लिगैंड, तो क्लास पहले देखा हम लोगों ने मोनोडेंटेड लिगैंड व्हिच हैज व्हिच कैन डोनेट ओनली वन इलेक्ट्रॉन पेयर वो इलेक्ट्रॉन पेयर लोन पेयर हमेशा जरूरी नहीं होता, मैं आपको बताऊंगा सिर्फ इलेक्ट्रॉन पेयर बोलो याद रखो, व्हिच कैन डोनेट ओनली वन इलेक्ट्रॉन पेयर टू सेंट्रल मेटल आयन मोनोडेंटेड, हां क्लास अभी इसका एग्जांपल देखते हैं, मेरे पास NH2 CH2 CH2 NH2 मेरे पास ये मॉलिक्यूल है, प्लस ये कितने मॉलिक्यूल, एक ही मॉलिक्यूल है ना, यस यस ओके, प्लस का नाम है इथिलीन डायमाइन, क्या नाम है इसका, इथिलीन डायमाइन, और इस चैप्टर में इतना बड़ा नाम लिखने से अच्छा इसको शॉर्ट में लिखते हैं EN, यस हमेशा EN ही देखोगे, EN का फुल फॉर्म क्या होता है, इथिलीन डायमाइन डायमाइन, और EN दोनों भी स्मॉल लिखना है हमेशा EN इथिलीन डायमाइन, ओके तो क्लास अभी इसके पास मॉलिक्यूल तो एक है पर उसके पास दो दो डोनर है राइट, नाइट्रोजन एंड नाइट्रोजन, दो दो नाइट्रोजन है राइट, और दोनों भी इलेक्ट्रॉन पे डोनेट कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि एक ही करेगा, दोनों कर सकते हैं, ये भी कर सकता है और ये भी कर सकता है, फॉर एग्जांपल मेरे समझो कॉपर है मेटल आयन कॉपर है सेंटर में,
तो ये मॉलिक्यूल देखो बड़ा लंबा है बराबर है, तो ये ओरिएंट हो सकता है NH2 CH2 CH2 NH2 प्लस। अब बोलोगे इसको क्यों नहीं बेंड किया क्लास, ये छोटा मॉलिक्यूल इतना इसको बेंड करना पॉसिबल है, तीन एटम को बेंड करके रिंग बना सकते हो आप? नो no. यहाँ पे क्या आएगा स्टेरिक हिंड्रेंस यहाँ पे इस केस में बराबर है yes. उसमें स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं, स्टेरिक हिंड्रेंस रॉन्ग वर्ड है, कौन सा बोलूंगा मैं, स्ट्रेन आएगा बॉन्ड स्ट्रेन, रियली सॉरी बॉन्ड स्ट्रेन मतलब बॉन्ड में स्ट्रेन आ जाएगा ठीक क्लास। यहाँ पे नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, यहाँ पे भी लोन पेयर है क्लास का, दोनों भी इलेक्ट्रॉन पेयर से कॉपर आयन को सेंट्रल मेटल आयन को नहीं दे सकते, क्यों नहीं, ये भी दे सकता है ये भी दे सकता है yes. तो ये भी देगा नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन पेयर, तो क्या बनेगा कोऑर्डिनेट बॉन्ड राइट। और यहाँ पे ये भी देगा, ये भी क्या बनेगा कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो बस लिगेंड कितना है, लिगेंड एक ही है राइट yes. मेटल आयन को इलेक्ट्रॉन पेयर कितना डोनेट कर रहा है, दो एंड फॉर्मिंग टू कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो क्लास व्हेन लिगेंड कैन डोनेट टू इलेक्ट्रॉन पेयर, एक लिगेंड जब दो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकता है मेटल आयन को, इसको हम लोग डाइडेंटेड लिगेंड क्या दोस्तों, डाइडेंटेड लिगेंड। कुछ बुक में आपको बाइडेंटेड भी मिलेगा, तो मोस्टली डाइडेंटेड बोलते हैं क्या दोस्तों हम लोग, डाइडेंटेड लिगेंड। डाइडेंटेड लिगेंड तो लिगेंड व्हिच कैन डोनेट हाउ मेनी, टू इलेक्ट्रॉन पेयर, टू इलेक्ट्रॉन पेयर टू सेंट्रल मेटल आयन और एटम, इज कॉल्ड एज अ डाइडेंटेड लिगेंड। इंटरेस्टिंग चीज देखो, हाँ बोलिए डेफिनेशन रिपीट करो, द लिगेंड व्हिच कैन डोनेट, मैं आपको नोट्स भेजूंगा डोंट वरी, द लिगेंड व्हिच कैन डोनेट हाउ मेनी मोर देन सर, यहाँ पे एग्जैक्टली टू, द लिगेंड व्हिच कैन डोनेट टू इलेक्ट्रॉन पेयर्स राइट टू सेंट्रल मेटल आयन एंड फॉर्म हाउ मेनी कोऑर्डिनेट बॉन्ड, टू कोऑर्डिनेट बॉन्ड, इट्स कॉल्ड एज द डाइडेंटेड लिगेंड। आपको इसका मतलब ये बताता हूँ इसके पीछे का लॉजिक, प्लस आपने क्रैब देखा राइट सब लोगों ने yes. Yes. प्लस अगर यहाँ पे मेटल आयन आएगा राइट, समझो मेटल आयन, समझो क्रैब कुछ पकड़ता है उसका, तो क्लास ये क्रैब के क्लॉ में अटक गया ना मेटल बराबर है yes. yes. हाँ तो क्लास वैसे यहाँ पे कॉपर आयन को ये लिगेंड ने ऐसा पकड़ लिया है, जकड़ लिया है, हाँ या ना yes. yes. प्लस यहाँ पे भी साइक्लिक स्ट्रक्चर है yes sir. yes sir. तो क्लास ग्रीक लैंग्वेज में क्रैब का जो क्लॉ होता है, क्लॉ ये इसको क्लॉज बोलते हैं क्रैब के क्लॉज Yes. मैं क्या बोलते मालूम नहीं उसको, एक क्रैब के क्लॉज है तो क्लास, तो इसलिए इस टाइप का जो जब स्ट्रक्चर बनता है कौन सा साइक्लिक स्ट्रक्चर लिगेंड और मेटल के साथ, उसको बोलते हम लोग चीलेट, क्या बोलते इसको चीलेट। तो क्लास चीलेट का मतलब होता है ग्रीक लैंग्वेज में क्रैब्स क्लॉ, क्या बोलते हैं क्रैब्स क्लॉ का मतलब होता है क्रैब्स क्लॉ का इंग्लिश इसमें ग्रीक में मतलब क्या होता है चिलेट बोलते हैं क्रैब्स क्लॉ को ग्रीक में, ग्रीक लैंग्वेज में, तो इसलिए इस कॉम्प्लेक्स हम लोग कहते हैं चिलेट कॉम्प्लेक्स, कहते हैं इसको चिलेट कॉम्प्लेक्स। और प्लस जो लिगेंड ऐसा स्ट्रक्चर बना था उसको कहते हैं हम लोग चिलेटिंग लिगेंड, कहते हैं इसको चिलेटिंग लिगेंड। तो यहां पे सिंपल लॉजिक है, अगर आपका लिगेंड के पास एक से ज्यादा डोनर, मतलब अगर आपके लिगेंड के पास एक से ज्यादा डोनर आइटम है और वो दोनों भी समझो लिगेंड दोनों भी इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा, इसका भी और इसका भी, इस नाइट्रोजन का भी और इसका भी, इफ लिगेंड डोनेट मोर देन वन इलेक्ट्रॉन पेयर ऑलवेज क्या फॉर्म होगा, रिंग स्ट्रक्चर राइट, साइक्लिक स्ट्रक्चर फॉर्म होगा।
अगर लिगैंड एक साथ, अगर आपके पास लिगैंड के पास एक साथ डोनर आइटम है और दोनों भी डोनर आइटम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन पर डोनेट करेंगे किसको, सेंट्रल मेटल आयन को, तो कौन सा स्ट्रक्चर बनेगा, रिंग स्ट्रक्चर, रिंग स्ट्रक्चर। तो ऐसा जो कॉम्प्लेक्स बनता है उसको कहते हम लोग चिलेट, और जो लिगैंड होता है उसको कहते हम लोग चिलेटिंग लिगैंड। इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखो ये समझा आपको, चिलेट एंड चिलेटिंग लिगैंड। यस यस ओके। तो चिलेटिंग चिलेटिंग कॉम्प्लेक्स अब बनता है, चिलेटिंग कॉम्प्लेक्स अब बनता है एक लिगैंड दो इलेक्ट्रॉन पे बाइडेंटेड लिगैंड रहेगा तब, बाइडेंटेड, हां सर बाइडेंटेड तो होगा, उससे ज्यादा भी हो सकते हैं। हां मतलब आपको मैं तीसरा एग्जांपल देता हूं, ध्यान दो केयरफुली। अभी मेरे पास एक मॉलिक्यूल है, एक मॉलिक्यूल का नाम ड्रा करता हूं, एन CH2 यहाँ पे इसका लोन पेयर है, अभी यहाँ पे H2 प्लस, समझा ना, H2 मैं ऐसे लिखा, ये N, यहाँ पे CH2, CH2 यहाँ पे NH2 नाइट्रोजन दे सकता है ना, ये भी दे सकता है, और ये भी दे सकता है, तीनों नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन पे डोनेट कर सकता है। तो मतलब ये मुझे तो ये मॉलिक्यूल कितने थे, एक ही था ना ये पूरा मॉलिक्यूल, पर एक मॉलिक्यूल ने कितना इलेक्ट्रॉन पे डोनेट किया सेंट्रल मेटल आयन को, तीन कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना दिए, राइट। यस ओके। बस क्या नाम होना चाहिए इस लिगैंड का, ट्राइडेंटेड लिगैंड, क्या लिगैंड का हम लोग ट्राइडेंटेड लिगैंड। हां क्लास इस मॉलिक्यूल का नाम चाहिए तो डाइथिलीन ट्रायमाइन, क्या नाम इसका, डाइथिलीन ट्रायमाइन, इसका अगर नाम आपको याद रखना है, जीडब्ल्यू वाले और नीट वाले लोग याद रखेंगे, डाइथिलीन ट्रायमाइन, बस ठीक है, ट्राइडेंटेड ओके। बस अभी नेक्स्ट देखता देता आपको, हाँ मुझे तो क्लास क्या इस कॉम्प्लेक्स में चिलेट बोलेंगे, इस कॉम्प्लेक्स में चिलेट बोलेंगे, क्या इस कॉम्प्लेक्स को, यहाँ पे देखो सेंट्रल मेटल है, क्या इस कॉम्प्लेक्स को चिलेट कॉम्प्लेक्स बोलेंगे, नहीं बोलेंगे चिलेट, नो नो, क्लब बोलेंगे ना, रिंग स्ट्रक्चर नहीं बना के यहाँ पे, साइक्लिक है सर, यस सर, ये साइक्लिक है, ये साइक्लिक है, क्लास साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाएगा नहीं बना, क्लॉप मेटल और लिगैंड के साथ, कॉम्प्लेक्स में क्या है, चिलेटिंग है, हाँ क्लास याद रखो, मोनोडेंडेड लिगैंड चिलेटिंग कॉम्प्लेक्स नहीं बनाते, बाकी सब बनाते हैं, याद रखो ये, समझा, यस यस सर, ये कॉम्प्लेक्स भी चिलेटिंग कॉम्प्लेक्स है। ओके okay. मैं आपको नेक्स्ट टाइप का लिगैंड बताता हूँ क्लासिफिकेशन में, CH2 N CH2 क्लास, ये ऐसा अंगुली नहीं है, सच में रियल मॉलिक्यूल है ये, एग्जिस्टिंग से मॉलिक्यूल आपके पास केमिस्ट्री में है अवेलेबल, H2 आपको क्या लगता है बच्चों लोग, अभी फोर कोऑर्डिनेट, हां फोर ना, फोर एटम्स है, प्रॉपर मेटल आयन समझो, प्लस ये भी डोनेट कर सकता है नाइट्रोजन, ये भी कर सकता है, ये भी कर सकता है, कर सकता है ना, यस यस, हाउ मेनी कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स आर फॉर्म हियर, four right, तो क्लास अगर चार बॉन्ड बना सकते हैं तो इसको हम लोग टेट्राडेंटेड लिगैंड, क्लास क्या चिलेटिंग कॉम्प्लेक्स है, यस यस यस, सबके डोनेट करता है सारे इलेक्ट्रॉन, एक ही टाइम पे डोनेट करते हैं, हां एक ही टाइम पे डोनेट करता है, नो डाउट, अभी करेगा तो ही बोलेंगे इसको टेट्राड, नहीं तो नहीं बोलेंगे टेट्राडेंटेड, प्रॉपर कैपेसिटी होना चाहिए, हां
सीओ का भी कैपेसिटी होना चाहिए। हाँ कैपेसिटी, मैं इसलिए कॉपर लिख रहा हूँ, कॉपर अगर कॉपर चार से ज्यादा लिख रहा हूँ गेन नहीं कर, मैं आपको उसका लिस्ट बताऊंगा, आपके बुक में नहीं है, कौन सा मेटल कितना कर सकता है उसका भी एक लिस्ट है, ठीक है? आई विल एक्सप्लेन दैट, नो प्रॉब्लम। आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा था, कॉपर का भी कैपेसिटी है, कॉपर का कितना आपको बताता हूँ, चार का है, कितना चार का ठीक है, मतलब नॉट कॉपर, आप कोई मेटल देखो बेटा, ये इतना ज्यादा अच्छा होता अगर मैं यहाँ पे क्या लिखता, मेटल आयन, ठीक है, कोई मेटल आयन, ठीक है। तो क्लास कौन सा लिगेंड है, टेट्रा डेंटेड लिगेंड, और क्लास मॉलिक्यूल का अगर नाम चाहिए आपको तो क्लास याद देखो ये कितने, एक दो तीन, तो क्लास ट्राइथिलीन, एनीबॉडी, टेट्रामाइन, वेरी गुड, ट्राइथिलीन टेट्रामाइन, ट्राइथिलीन टेट्रामाइन, इसका नाम है इस मॉलिक्यूल का, आपको याद रखना है तो। क्लास अभी नेक्स्ट लिगेंड की बात करता हूं मैं, जो इस साल का नीट का क्वेश्चन था, इस साल का नीट का क्वेश्चन था, तो बस सोच के आंसर देना, तो इसका नाम भी आपको बता दो, कैसे याद रखना है, सी एच टू, सी एच टू एन एन सी एच टू सी ओ ओ माइनस, क्लास ये डोनर कैसे करता है आपको उसका मैं आपको ये दिखाऊंगा नेट से निकाल के, क्योंकि कॉम्प्लेक्स का डोनेशन यहाँ पे पेपर पे दिखाना बहुत डिफिकल्ट है मुझे, प्लस लिगेंड क्या होता है, या तो निगेटिव होता है या तो उसके पास क्या होता है, लोन पेयर होता है, याद रखो दो चीजें होती है लिगेंड के पास, या तो निगेटिव चार्ज होता है उसके ऊपर या तो लोन, उसके पास लोन पेयर होता है। प्लस इस लिगेंड क्या बोलेंगे, बाइडेंटेड ट्राइडेंटेड, क्या बोलेंगे इसको, टेट्राडेंटेड, हां क्लास थोड़ा सा ध्यान देके वो देखो चार बॉन्ड बन सकते हैं, निगेटिव चार्ज होने की वजह से, और ये दो बॉन्ड बन सकता है, राइट, इट इज हेक्साडेंटेड लिगेंड, कौन सा, हेक्साडेंटेड लिगेंड, ओके। तो क्लास यहाँ पे ये क्वेश्चन था इस साल कि इस लिगेंड के पास कितने डोनर ग्रुप है ना, तो चार ऑप्शन थे, टू नाइट्रोजन फोर ऑक्सीजन, इसका नाम, इसका स्ट्रक्चर नहीं दिया था, नाम दिया था सिर्फ टू नाइट्रोजन फोर ऑक्सीजन, टू फोर ऑक्सीजन थ्री नाइट्रोजन, क्लास जो भी था अपना राइट आंसर क्या था, टू नाइट्रोजन फोर ऑक्सीजन, डोनर क्या थे, टू नाइट्रोजन एंड फोर ऑक्सीजन, राइट। हाँ अब इसका नाम देखते हैं, ये नाम बहुत ईजी है याद रखना, प्लस इसका नाम अभी आपको याद हुआ रहेगा, इसको क्या लिखते हैं, सी एच टू सी एच टू इथिलीन, वेरी गुड, ओके। प्लस अभी दो नाइट्रोजन है तो डायमाइन टेट्रासिटेट, टेट्रासिटेट, वेरी गुड, इथिलीन डायमाइन, इथिलीन डायमाइन, और क्लास यहाँ पे ये कौन सा ग्रुप है, प्लस इसको बोलते हम लोग एसिडिक एसिड, राइट, यस, उस एसिडिक एसिड से अगर एच निकालते हो तो इसको हम लोग एसिटेट, एथिलीन डायमाइन, और कितने ऐसे, चार है आपके पास, टेट्रासिटेट, एथिलीन डायमाइन टेट्रा एसिडेट, पर क्लास इसका नाम टेट्रा एसिड, इस मॉलिक्यूल का नाम टेट्रा एसिडेट, पर जब लिगेंड का काम करेगा ना, तो क्लास याद रखो मैं आपको सिखाऊंगा बाद में, जब लिगेंड कोई भी मॉलिक्यूल लिगेंड का काम करता है और वो निगेटिव होता है, प्लस ये रूल है, अगर उसका चार्ज क्या होता है, नेगेटिव, तो क्लास का नाम हमेशा एंड होना चाहिए किससे, ओ से, किससे नाम होना चाहिए, इसका नाम एंड ओ से, तो एसिटेट का ई निकल के हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, ओ लिखेंगे, टेट्रा एसिटेटो, क्या, टेट्रा एसिटेटो, क्लास, तो क्लास ये ओ क्या बताता है आपको, कि आपका लिगेंड क्या है, आप
ऐसे लिख सकते हो या फिर आपकी मर्जी, दोनों भी अलाउड है, ईडीटी है। प्लस चार्ज क्या होता है ईडीटी के ऊपर? -4। तो -4 चार्ज नहीं दिखा तो भी चलता है, ये अंडर से ईडीटी के ऊपर -4 चार्ज होता है। तो क्लास क्लियर आपको ईडीटी है? यस। तो लास्ट क्वेश्चन था इस साल नीट में कि हाउ मेनी डोनर नाइट्रोजन एंड हाउ मेनी डोनर ऑक्सीजन इन ईडीटी लिगैंड। आर यू क्लियर? यस सर। अब बोलोगे डोनर कैसे करेगा? तो क्लास देखते हैं, नेट दो मिनट दो मुझे, मैं आपको दिखाता हूँ। आपका स्ट्रक्चर दिख रहा है? यस सर। कैन यू सी स्ट्रक्चर? तो दिस इज हाउ प्लस, अभी यहां पे जहां पे कुछ नहीं, यहां पे देखो मेरा एरो दिख रहा है, यहां पे क्या बच्चा बोलो? CH2 एसिटेट है वो, समझ रहे हो? CH2 तो देखो N इथिलीन डायमाइन 1, 2, 3 और 4 चार टेट्रा एसिटेट है, बराबर है? तो इसके इसका ये कौन सा स्ट्रक्चर है? 3-डाइमेंशनल स्ट्रक्चर है EDTA का। प्लस आपको एग्जाम में ड्रॉ नहीं करना, पर आपको मालूम होना चाहिए कैसा वो बॉन्डिंग करता है, इसलिए आपको दिखा रहा हूं मैं EDTA। क्लियर है? यस सर। यस। चिलेट कॉम्प्लेक्स है ना? चिलेट, हां, चिलेट कॉम्प्लेक्स, नो डाउट। तो प्लस तो आपको हो गया EDTA कॉम्प्लेक्स। एनी डाउट इन EDTA कॉम्प्लेक्स? तो प्लस हमने देखा मोनोडेंडेट लिगैंड, डायडेंडेट लिगैंड, ट्राइडेंडेट लिगैंड, टेट्राडेंडेट लिगैंड एंड बोलो तो प्लस में देखो आपको कोई भी रूल बाहर नहीं करना, पहली बात तो आपको सिर्फ रूल यूज करना है आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के। तो मैं आपको एक ना छोटा सा हेल्प करता हूँ। प्लस समझो हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स है जहाँ पे ये काउंटर आयंस है एक्स नंबर, और प्लस ये काउंटर आयंस कौन सा है? लेट मी फर्स्ट ड्रॉ काउंटर आयन एक्स नंबर है, प्लस बीच में क्या होगा बोलो? मेटल आयन, राइट? यस। अंदर एक दूसरा क्या होगा? लिगैंड, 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 बहुत सारे लिगैंड हो सकते हैं, 3 L1 L2 L3 etc। हां प्लस दो चीजें हो सकती है, या तो आपका कॉम्प्लेक्स न्यूट्रल है, बराबर है? यस। या तो आपका कॉम्प्लेक्स नेगेटिव है। प्लस अगर कॉम्प्लेक्स नेगेटिव है तो काउंटर आयन क्या होंगे? कैटायंस, राइट? या तो आपका कॉम्प्लेक्स पॉजिटिव है, अगर कॉम्प्लेक्स पॉजिटिव होगा तो काउंटर आयन क्या होंगे? Anions. Class, समझ रहे हैं आपको? तो एक कॉम्प्लेक्स में या तो काउंटर आयन होंगे ही नहीं, या तो काउंटर आयन कैटायंस होंगे, या तो काउंटर आयन एनायन होंगे, तीनों में से कोई कुछ एक होगा। मैं तीनों लिख रहा, मैं दोनों लिखता हूँ, तो उसमें जो होगा हम लोग यूज करेंगे। तो क्लास कैटायन होगा या फिर एनायन होगा? तो क्लास कैटायन एक्स नंबर ऑफ कैटायन या फिर वाई नंबर ऑफ एनायन। तो क्लास दोनों में से कोई ही होगा, या तो कैटायन या तो एनायन, दोनों में से एक ही होगा, राइट? दोनों नहीं होंगे एक साथ, राइट? टू अंडरस्टैंड, ये आपको सिर्फ मेमोरी के लिए, मैं आपको याद रखने के लिए लिख रहा हूँ, समझा सब लोग को? यस यस। प्लस ये सब रूल रट्टा मारने से चाहिए ना, बहुत शॉर्टकट में हो जाता है, और आपको नो बड़ी गोल्ड आस्क रूल, कभी भी रूल एग्जाम में नहीं पूछते, आपको सिर्फ अप्लाई करना है। तो जब आईयूपीएसी का नाम लिखते हैं ना, तो सबसे पहले किसका नाम लिखना होता है? अगर आपके पास कौन सा काउंटर आयन है? कैटायन, तो उसका सबसे पहले नाम लिखना है। ओके, सबसे पहला नाम किसका आता है? कैटायन का, काउंटर आयन का। ओके, तो ये नंबर 1 पे आता है क्लास। और सबसे इंपॉर्टेंट, विदाउट स्पेसिफाइंग इट्स नंबर, तो क्लास फॉर एग्जांपल कॉम्प्लेक्स है K4FeCN6। क्लास यहाँ पे काउंटर आयन कौन है बोलो? 4K+। K+ है, राइट? तो क्लास हम लोग ना टेट्रा पोटेशियम नहीं लिखते, हम लोग क्या लिखते हैं? सिर्फ पोटेशियम, पोटेशियम। तो उसका जो 4 है वो नंबर वो स्पेसिफाई नहीं करते,
वो कितने पोटेशियम है, क्यों नहीं करते इसका रीजन बताऊंगा या फिर आप ही बताओगे मुझे बाद में। आर यू क्लियर? यस सर। यस सर। नाम लिखते हैं तो सबसे पहला नाम किसका लिखा जाता है, अगर आपके पास कौन है पॉजिटिव काउंटर आयन है तो, वो भी क्या विदाउट स्पेसिफाइंग इट्स नंबर क्लास। जैसे हम लोग एग्जांपल देखेंगे ना ये सब चीजें बहुत क्लियर होती जाएंगी। तो सबसे पहले कटायन का नाम लिखना है काउंटर आयन का विदाउट स्पेसिफाइंग इट्स नंबर, वो कितने, एक है, दो है, तीन है, चार है, पचास है, डोंट केयर, सिर्फ उसका नाम लिखो, उसका नंबर मत लिखो, ठीक है। क्लब बाद में सेकंड प्रेफरेंस जाता है किसको, लिगैंड्स को। किसको जाता है? लिगैंड्स को। सेकंड प्रेफरेंस जाता है नंबर, नाम लिखते हैं लिगैंड्स को। क्लब काउंटर आयन नहीं होगा तो डायरेक्ट किसका नाम लिखना शुरू करेंगे हम लोग, लिगैंड्स। तो क्लब लिगैंड्स ऑलवेज रिटन इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर। तो आपको जो नाम लिखना है लिगैंड का, कैसे लिखना है उनके अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, अल्फाबेटिकल। फॉर एग्जांपल तो यहाँ पे दो लिगैंड है, कौन सा बोलो? वाटर एंड क्लोरीन। क्लोरीन वाटर भी और क्लोरीन भी है, तो क्लास किसका अल्फाबेटिक नाम पहले आएगा वो पहले लिखेंगे, ठीक है? आएगा पहले किसका, क्लोरीन का आएगा ना। हाँ, ठीक है, देखते हैं आगे बढ़ेंगे पता जाएगा। वाटर का हम लोग वाटर नहीं बोलते, एक्वा बोलते हैं। तो किसका आएगा बोला अभी? एक्वा आएगा। हाँ ठीक है, देखेंगे प्लस वो बाद में, रूल बाद में लिखेंगे। तो क्लास सबको समझा? तो समझेगा कभी एक्वा यूज करेगा पता था? नहीं मैं लिख के देता, पूरा लिस्ट लिख के देता आपको। कभी नहीं एक्वा यूज करना, वाटर का भी यूज करना ही नहीं है। तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर, तो आपको लिगैंड का नाम कैसे लिखना है? अल्फाबेटिकल ऑर्डर। ओके, नंबर टू रूल है इसमें लिगैंड का, लिगैंड के बहुत सारे रूल्स है। नंबर टू रूल है नंबर ऑफ लिगैंड्स बाय प्रीफिक्स डाई ट्राई टेट्रा एक्सेट्रा। क्लास दो लिगैंड है तो दो वाटर है तो ट्राई, तीन वाटर है तो ट्राई, चार अमोनिया है तो टेट्राअमाइन। समझा ना? तो नंबर ऑफ लिगैंड्स इन बाय प्रीफिक्स डाई ट्राई टेट्रा। और अभी लिखा है H2O 3 एंड Cl 3। समझ आता? पहले किसका नाम लिखाएगा, लिखेंगे तो नंबर ऑफ लिगैंड्स बाय प्रीफिक्स डाई ट्राई टेट्रा ऐसे नंबर देने हैं। मैं लिगैंड का नाम लिखता हूँ, प्लस मुझे तो अभी है H2O 2 है, मतलब क्या है डायक्वा, राइट? डायक्वा। प्लस ये डाय उसके नाम का पार्ट है क्या वाटर के? नो नहीं, डाय क्या बता रहा है वो दो है, बता रहा है नंबर, बता रहा है नंबर, बता रहा है। इट इज नॉट पार्ट ऑफ द नेम ऑफ द वाटर। ओके, पर क्लास इफ राइट इसका नाम क्या है? इथिलीन डायमाइन। इथिलीन डायमाइन। तो प्लस यहाँ पे डाय क्या उसके नाम का पार्ट है? यस। मॉलिक्यूल एक है पर उसके नाम में डाय आ रहा है, न्यूमेरिकल प्रीफिक्स आ रहा है उसके नाम में। प्लस या फिर हमने थोड़े टाइम देखा था EDT है, प्लस उसमें तो दो दो आ रहे थे, कौन सा? इथिलीन डाय भी नाम, उसके नाम में डाय भी प्रीफिक्स आ रहा था और टेट्रा भी आ रहा था, उसके नाम में आ रहा है, राइट? न्यूमेरिकल प्रीफिक्स कौन सा? डाई एंड टेट्रा। तो डाई भी आ रहा है और टेट्रा भी आ रहा है, बराबर है? तो ना ऐसे लिगैंड जिनके नाम में न्यूमेरिकल प्रीफिक्स आता है उसको बोलते हैं हम लोग कॉम्प्लेक्स लिगैंड। क्या बोलते हैं इसको? कॉम्प्लेक्स लिगैंड। तो ऐसे लिगैंड का नाम हमेशा किसमें लिखना है? ब्रैकेट में लिखना है लिखते वक्त। तो नेम ऑफ ओके लिगैंड विद numerical prefix, right?
in their name banana are called bolo complex ligand are called complex ligand name of such ligand must be enclosed in bolo brackets must be enclosed in bracket okay unka naam bracket mein enclose hona chahiye yes yahan tak samjha aapko yes to class abhi mere paas ethylene diamine hai class samjho ye molecule main ethylene diamine ko shortcut mein kya likhta hu en likhta hu na EN क्लास CO EN thrice तो क्लास आपके पास कितने EN बताओ मुझे 3 EN क्या बोलोगे ट्राई इथिलीन डायमंड बराबर ना 3 है ना आपके पास 3 है तो इथिलीन डायमंड ट्राई इथिलीन डायमंड तो क्लास तो अभी इनका नंबर स्पेसिफाई करते हैं हम लोग ट्राई प्रीफिक्स नहीं यूज करते मतलब थोड़ा रूल कॉम्प्लेक्स में बताता आपको तो क्लास एंड नंबर वो कितने है राइट ऑफ सच लिगेंड्स इस हाँ कैसे यूज प्रीफिक्स एंड फॉर नंबर ऑफ सच लिगेंड्स यूज प्रीफिक्स ओके डाई के जगह पे क्या यूज करना है आपको बिस क्या करना है बेस ट्राई के लिए यूज करना क्या यूज करना है बेस ट्राई के लिए यूज करना है आपको ट्रिस क्या यूज करना है ट्रिस और एट्रा के लिए यूज करना आपको टेट्रा टेट्रिस किस क्या लिखना है टेट्रा किस क्या है किस डबल एस मतलब ना टेट्रा किस ओके डाई के लिए बिस ट्राई के लिए ट्रिस टेट्रा के लिए टेट्रा किस फॉर एग्जांपल मेरे पास अगर है हाँ क्लास इसका नाम क्या होगा फिर बोलो तीन है इसके नाम हाँ तो इसका नाम जो लिखूंगा मैं इस लिगेंड का तो मैं लिखूंगा ट्रिस लिखूंगा राइट ब्रैकेट में लिखूंगा राइट ऐसे लिखूंगा नाम ये समझा आपको ट्रिस इथिलीन डायमाइन यस यस ब्रैकेट में क्यों लिखा बिकॉज़ लिगेंड के नाम में क्या है प्रीफिक्स है न्यूमेरिकल प्रीफिक्स है न्यूमेरिकल प्रीफिक्स राइट यस और ऐसे लिगेंड का नाम नंबर बताते वक्त हम लोग बाय के जगह पे 20 लिखते हैं ट्राई के जगह पे ट्रिस लिखते हैं टेट्रा के जगह पे टेट्रा किस लिखते हैं बस इट इज एज सिंपल एज क्लास मैं बोलता हूं भाई अपने क्लास में एक लड़के का नाम देखते हैं चलो कोई तो कौन है रे अपने कौन है अभी आंसर दे रहा है किसी का नाम नहीं आदित्य हाँ ठीक है आदित्य इज देयर हाँ तो क्लास में लिखता हूँ श्री आदित्य मेरा हिंदी मेरा अच्छा नहीं है श्री आदित्य क्लास तो श्री उसके नाम का पार्ट है नो तो रिस्पेक्ट से श्री आदित्य बोल रहे हो क्लास आपके क्लास में दूसरा लड़का है कोई तो श्रीकांत क्लास के श्री उसके नाम का पार्ट है क्लास तो अगर लिगैंड के नाम का ही पार्ट उसका न्यूमेरिकल प्रीफिक्स है राइट तो उस लिगैंड को क्या बोलते हैं हम लोग कॉम्प्लेक्स लिगैंड आई होप यू अंडरस्टैंड यस यस तो उस लिगैंड का नाम लिखते वक्त उसका नेम शुड बी इंक्लोज इन ब्रैकेट एंड दूसरा चीज अगर उसका नंबर आपको एक्सप्लेन करना है तो डाई के लिए 20 ट्राई के लिए 30 और चार के लिए टेट्राकिस ओके क्लास ये नंबर 3 रूल हो गया राइट ओके नंबर 4 रूल name of negative ligand well, ligand negative right always ends with bolo o to class negative ligand ka naam hamesha o sign hona chahiye to class hum log pehle kya karte hain pure negative ligand ka list likh lete hain agla aapko ye bahar karna hai very important class textbook ka list thoda kam hai hamara list thoda bada hoga class kyun bada hoga हम लोग ऐसे फॉलो कर रहे हैं बराबर यस तो क्लास
सर लास्ट पॉइंट दिखाओ एक मिनट बताता हूं The name of negative ligand always ends with O. मैं कुछ negative ligand का आपको लिस्ट देता हूँ तो negative ligand तो इसका सिंबल और उसका नाम ठीक है तो क्लास पहला ये F माइनस इसका नाम बोलो फ्लोराइड फ्लोराइड अभी लिगेंड है निगेटिव है फ्लोरो फ्लोरो राइट यस यस फ्लोराइड ना एफ एल यू आर आई डी लिखते ना तो आर आई डी निकाल दो और क्या लिखो फ्लू फ्लोरो रो प्लस अभी एनसीईआरटी बोलता है फ्लोरो भी करेक्ट है पर एनसीईआरटी बुक बोलता है फ्लोर नहीं फ्लोराइड होता है ना फ्लोराइडो तो यहाँ पे ई निकाल के आप क्या लगा दो फ्लोरिडो तो क्लास एनसीईआरटी बुक में फ्लोरिडो लिखा है आपको जो पसंद है ठीक है अपने डेस्क में फ्लोरो है एनसीईआरटी बुक में क्या है फ्लोरिडो है दोनों भी करेक्ट है आपको जो अच्छा लगे लिख सकते हो क्या फ्लोरो या फिर फ्लोरिडो ओके समझा हाँ यस चार्ज कितना है माइनस वन बराबर है हाँ प्लस नेक्स्ट लिखा है आपको ये पूरा लिस्ट नोट्स में है पर आपको चाहे तो लिख सकते हो मेरे साथ इसका नाम फ्लोराइडो क्लोरो ना यार कोई नेगेटिव होगा तो उसका नाम ओ से खत्म होना ही चाहिए राइट क्लोरो या फिर फ्लोराइड क्लोरिडो क्लोरिडो या क्लोरा क्लोरिडो बोलते हैं क्लोराइडो राइट ओके क्लास बाद में बी आर ब्रोमो ब्रोमो या फिर ब्रोमाइडो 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 या ब्रोमाइडो ठीक है आयोडो राइट या फिर आयोडीडो बस आई ओ डी आई डी ई का ई निकल के ओ वो लगाना है तो ये तो इजी है सब फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो आयोडो ओके क्लास नेक्स्ट इज आप गेस करो चलो क्लास थोड़ा गेस वर्क भी काम आएगा इसका नाम हाइड्रोक्सो प्लस हाइड्रोक्साइड आयन होता राइट तो हाइड्रोक्साइड हाइड्रोक्साइड का आईडी निकल के हाइड्रोक्साइडो किधर है हाइड्रोक्सो सिर्फ हाइड्रोक्साइडो हाइड्रोक्साइडो नहीं लिखते यहाँ पे आई पैक एनसीईआरटी अपने बुक में सेम है हाइड्रोक्सो हाइड्रोक्साइड को हाइड्रोक्सो लिखते हैं हमेशा ठीक है यस यस इसका नाम बोलो बाकी के लिए रूल नहीं बाकी में सिर्फ डायरेक्ट हो ठीक है साइनाइड को साइनो ठीक है yes. साइनो ओके anybody? ये सल्फेट है राइट कुछ ऑप्शन है आपके पास पर थोड़ा सा लॉजिकली भी बोल सकते हो सल्फेट हो क्लास मुझे तो हाइड्रोजन कब लिगेंड होगा अगर उसका पॉजिटिव चार्ज होगा नेगेटिव चार्ज होगा नेगेटिव नो डाउट माइनस क्या बोलिए बोलो मैं सुन रहा हूं नहीं हाइड्रो हाइड्रिडो क्लास आपको हमेशा ये कर देगा क्या थोड़ा सा ये हाइड्रिडो क्लास को याद रखो हाइड्रिडो क्या नाम है इसका हाइड्रिडो आपको अपने यहां सुना है मेटल हाइड्राइड्स यस तो ये क्या सोडियम हाइड्राइड है तो हाइड्राइड की जगह पे हाइड्रिडो हाइड्रिडो ई हाइड्राइड का ई निकाल के ये हाइड्राइड है राइट तो ये ई निकाल के यहाँ पे हाइड्रिडो हाइड्रिडो ओके एवरीवन यस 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 मतलब ये नेक्स्ट वाला जो सिखा रहा हूँ आपके टेक्स्ट बुक में थोड़ा अलग है तो क्लास इसको ऐसे याद रखो बेटर रहेगा एनओ टू माइनस नाइट्रो हाँ क्लास इसका नाम है नाइट्रिटो
का नाइट्रो ये वाला है एनओ थ्री माइनस नाइट्रो, ये एनओ टू है ना, यस नाइट्राइड आयन है राइट, नाइट्राइड या नाइट्रो है ये नाइट्राइड आयन है नाइट्राइड, तो नाइट्रीटो ई निकाल के यहाँ पे नाइट्रेटो क्लास, यहाँ पे दो, यहाँ पे ये लिगैंड कैसा है एम्बिडेंट है, आपको मतलब एम्बिडेंटेड है ये, यस तो क्लास यहाँ पे डोनर कौन है नाइट्रोजन है राइट, तो इसको नाइट्रेटो ऑक्सीजन, तो आप बोलोगे नाइट्रोजन, आपको कैसे पता नाइट्रोजन डोनर है, तो नाइट्रोजन डोनर होता है उसको ऐसे लिखेंगे राइट हम लोग, अगला जो ऑक्सीजन डोनर होगा तो उसको कैसे लिखेंगे हम लोग, ONO माइनस लिखेंगे उसको, ONO माइनस लिखेंगे, आर यू क्लियर, तो इसका नाम क्या होगा एनी गेसेस, नाम तो सेम ही रहेगा नाइट्राइटो नाइट्राइटो ओ, वेरी गुड, समझा ये, यस अब ये चीज अपने टेक्सटबुक में मिसिंग है बट वेरी इंपॉर्टेंट है ठीक है, अगर JEE में ऐसे याद नहीं रखोगे तो आप बहुत सारे क्वेश्चन आप मतलब अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो आप सॉल्व नहीं कर पाओगे, तो ये यही तरीका है राइट तरीका IUPAC का ठीक है, टेक्स्ट बुक में लिखा वो भी देख लेंगे हम लोग बाद में, पर ये रियल है मतलब एज इट इज फॉर JEE नीट नाइट्रेटो एन नाइट्रेटो ओ, ओके बस अभी ये तो आप बोल सकते हो आराम से, ये कौन सा मॉलिक्यूल है थायोसाइनाइड राइट, इसको लिखते हैं आइसो थायोसाइनाइड, आइसो आप बोलोगे ऐसा यहाँ पे क्यों ऊपर किया ऐसा ऐसा नीचे क्यों नहीं किया, प्लस वो उन्होंने रूल दिया आपको याद रखना है, आपको क्या मिलेगा, वेरी इंपॉर्टेंट लिखेगा CO माइनस CO माइनस प्लस 2H प्लस, तो क्लास ये लिगैंड नेगेटिव है, तो क्लास इस लिगैंड को लिखने के दो तरीके है, आप लिख सकते हो C2O4 बराबर है yes. SO2 माइनस, या फिर सिंपली आप क्या लिख सकते हो इसको OX, आपको देखो जैसे इथेन डायमंड को EN लिखते हैं वैसे इसको क्या लिख सकते हैं OX, ये भी अलाउड है लिखना OX, नाम एनीबॉडी ऑक्सैलिक, तो ऑक्सैलिक लिखूंगा तो नहीं चलेगा ना, नेगेटिव लिखेंगे ऑक्सैलेटो, ऑक्सैलेटो आर यू क्लियर, ऑक्सैलेटो कुछ डिफिकल्ट लिगैंड्स जो आपके बुक में नहीं है, प्लस एनीबडी नो दिस इज कॉल्ड एज व्हाट, NH2 विद माइनस NH2 विद माइनस साइन, आपका चैप्टर हो गया अमाइंस, नो नहीं अमाइन चैप्टर, प्राइमरी अमाइन, हाँ प्राइमरी अमाइंस, नो प्रॉब्लम, प्लस ये जो आपका जो आयन है NH2- इसको बोलते हम लोग अमीडो, क्या बोलते हैं इसको, और आप चैप्टर में देखोगे तो इसको अमाइड ग्रुप बोलते हैं अमाइड ठीक है, तो इफ आई ऐड NaNH2 नाम क्या होगा इसका, सोडियम अमाइड, सोडियम अमाइड, आपने सोडामाइड नाम सुना रहेगा, सोडामाइड यस में, हां यस हां, तो इसका नाम अगर इसका नॉर्मल नाम अमाइड है या आयन को अमाइड बोलते हैं, पर क्लास नाम किसी का तो होना चाहिए नेगेटिव का, इसलिए अमाइड का ई निकाल के यहाँ पे अमीडो, समझा, यस यस, जितने भी अभी नीचे लिख रहा हूँ मैं याद रखो ये आपके बुक के पार्ट नहीं है, ये थोड़े आपको JEE नीट के लगेंगे अमीडो, ओके प्लस बाद में अगर आपके पास एनएच है माइनस एनएच माइनस, तो बस ये अमाइड था, ये सेकंड इसको इमाइड बोलते हैं, क्या बोलते हैं इमाइड, क्या बोलते हैं इमाइड, इमिडो क्या बोलते हैं इसको इमिडो ठीक है, हाँ प्लस नेक्स्ट वाला बहुत सिंपल है, प्लस वो क्या बोलते हैं आप नॉर्मल लिस्ट में, ये कौन सा अनायन है, कार्बोनेट है, कार्बोनेट है, तो कार्बो ई निकाल के
नेटो कार्बोनेटो कार्बोनेटो समझे आपको ये यस यस नेक्स्ट इज O2 2 minus any guesses plus O bond क्या है बोले ये peroxide है ना peroxide yes हाँ तो इसको बोलते हैं लोग सर उसका minus one होता है ना हाँ sorry ये minus minus ये sorry मैंने ऐसा लिखा ना ऐसे लिखना चाहिए था मुझे ठीक है अभी yes इसका नाम है peroxo क्या नाम है इसका peroxo प्लस ये आपके बुक वाले एग्जांपल हैं प्लस ओ माइनस इसको हम लोग ऑक्सो क्या कहते हैं इसको ऑक्सो अगला से एक लिगैंड इसका स्ट्रक्चर मैं बाद में ड्रा करूंगा डाई मिथाइल इसको हम लोग इसे लिखते हैं डीएमजी शॉर्टकट में क्या लिखते हैं डीएमजी और उसके बाद चार्ज होता है माइनस वन इसका नाम लिखते हैं डाई मिथाइल इसका स्ट्रक्चर मैं आपको बाद में बताऊंगा डाई मिथाइल ग्लायोक्सोमैटो क्या नाम है डाई मिथाइल ग्लायोक्सोमैटो तो क्लास ये इतने अगर याद रखोगे तो भी काफी है आपके लिए क्लास जस्ट गो थ्रू ये सब निगेटिव लिगैंड फिलहाल फॉर टाइम बिंग इतने तो सबको आने चाहिए लोग हाँ प्लस जो लोग JEE के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहे उनका लिस्ट यहाँ पे खत्म हो गया ठीक है और जो JEE के लिए प्रिपेयर कर रहे उनको आगे के भी आने चाहिए इज इट क्लियर यस सर प्लस टेक्स्ट बुक में कुछ नाम एक दो नाम आपको थोड़े से अलग दिखेंगे क्लास ये आपने स्टेट बोर्ड ने नाम दिया उनके राइट वो उनके आपको आई होप यू अंडरस्टैंड मैं क्या बोल रहा हूँ इनडायरेक्टली यस वो आपको अगर आईपैक नेम चाहिए मतलब ऑथेंटिक तो आपको एनसीईआरटी बुक को ही फॉलो करना है एक दो में ही फर्क मिलेगा आपको किधर तो चेक करोगे आप तो क्लोरो ब्रोमो आयोडो हाइड्रोक्सो साइनो सल्फाइटो हाइड्रिडो नाइट्रिटो एंड नाइट्रिटो ओ थायोसाइनाइटो आइसोथायोसाइनाइटो ऑक्सलाइटो अमीडो इमीडो कार्बनाइटो बराबर एंड सो ऑन एनी डाउट यो बस बोलो नो सर बस एक और बच गया ये ऊपर ही होना चाहिए था आपके लिस्ट में बिल्कुल ऊपर ठीक है मैं थोड़ा लिस्ट थोड़ा नीचे ढकेल देता हूँ ये ऊपर ही होना चाहिए था क्योंकि नहीं तो ये अपना सिलेबस वाला पार्ट है प्लस NO3 माइनस प्लस क्या नाम हो जाए व्हाट इज NO3 माइनस फॉर ना NO3 इज नाइट्रेट राइट नाइट्राइड नाइट्रेट टू अब क्लास ये एमिनेटेड नहीं है यहां पे डोनर सिर्फ नाइट्रोजन है याद रखो इसका नाम क्या है नाइट्रेट टू ओके तो क्लास अब बोलोगे इसमें इसके नाम में डिफरेंस क्या है तो क्लास देखो बहुत छोटा डिफरेंस ये नाइट्रीटो है और ये नाइट्रेटो है क्लियर है यस यस थोड़ा माइनर डिफरेंस है प्लस नाम लिखते थोड़ा केयरफुल रहना इसका ओके तो क्लास ये कौन से लिगैंड हो गए आपके नेगेटिव लिगैंड नेगेटिव लिगैंड क्लास नेम ऑफ नेगेटिव लिगैंड शुड ऑलवेज एंड विद ओ ओ ओके क्लास पॉजिटिव लिगैंड के लिए कोई ऐसा रूल नहीं है राइट सॉरी न्यूट्रल लिगैंड के लिए न्यूट्रल लिगैंड के लिए ऐसा कोई भी रूल नहीं है तो क्लास आपको न्यूट्रल लिगैंड का भी लिस्ट बाहर करना है तो क्लास ये लिस्ट मैं आपको प्रोवाइड करूंगा पर आप आपने लिखा ये लिस्ट थोड़ा बहुत यस यस सर टेक्स्टबुक में टेक्स्टबुक में इसके सिर्फ आधे एग्जांपल है बाकी के एग्जांपल टेक्स्टबुक में नहीं है तो जो टेक्स्टबुक में नहीं है तो ये भी लिखे हैं तो क्लास हम देखते हैं अभी क्या नेम ऑफ व्हाट व्हिच लिगैंड्स न्यूट्रल लिगैंड्स क्लास के नेम नाम के आगे कुछ वो भी नहीं लिखता तो न्यूट्रल लिगैंड्स
You don't write O or etc. like that in neutral ligands. Name of neutral ligands. So class formula. अब आज में नाम प्लस सबसे पहला लिगेंड H2O प्लस वो क्या बोला इसका नाम मैंने एक्वा AQUA प्लस गलती से भी इसको वाटर मत लिखना इट्स ऑलवेज रिटन एज व्हाट एक्वा प्लस नेक्स्ट ना ध्यान दो यस एक छोटा रूल है इसका ये आपको मालूम है ये अमोनिया राइट Yes. जब लिगेंड का काम करता है तो उसको देखते हैं लोग अमाइन क्या लिखता है अमाइन क्या लिखता है अमाइन अमाइन और एक रूल है अमाइन सिर्फ अमाइन नहीं ए डबल एम आइन अमाइन क्या लिखते हैं इसको अमाइन यहाँ पे डबल एम लगता है इसका नाम लिखते वक्त क्यों लगता है कुछ रूल उनका रूल है आयुपैक का तो इसका नाम क्या है अमाइन डबल एम लगाना है कंपल्सरी आर यू क्लियर यस सर यस सर प्लस इस मॉलिक्यूल का नाम बताओ जनरल नाम आपको मालूम है सी कैपिटल ओ कैपिटल कार्बन मोनोऑक्साइड तो वो लिगेंड है तो प्लस इसके लिए कुछ रूल ही नहीं है आपको ये बाहर करना है तो इसका नाम होता है कार्बोनिल क्या नाम है कार्बोनिल कुछ रूल नहीं है एज इट इज वो रूल नहीं है आपको सिर्फ याद रखना है प्लस बाद में ये नाम तो सुना क्या आपने ईएन फुल फॉर्म नहीं लिखता मैं फुल फॉर्म लिखता बोलो इथिलीन डायमाइन इथिलीन डायमाइन ethylene diamine okay good okay plus no yahan pe no aur okay koi bhi charge nahi hai kuch charge nahi hai right? no agar ye aapke book mein nahi hai isko bolte hain nitrosyl kya bolte hain isko plus dekho no minus bhi hota hai और तो एनओ प्लस भी होता है क्लास अपने नाइट्रेशन प्रोसेस सीखा है एनओ तो क्लास एनओ प्लस भी होता है एनओ माइनस एनओ न्यूट्रल भी होता है तो क्लास कैसे पहचानेंगे मैं आपको बताऊंगा उसको पहचानते कैसे जब हम एग्जांपल सॉल्व करेंगे पर अगर एनओ न्यूट्रल है तो उसका नाम क्या होगा एनओ न्यूट्रल होगा तो इम्पोर्टेंट हो गए क्लास नेक्स्ट लिगेंड लिखता हूँ मैं यहाँ पे इसको शॉर्टकट में लिखता हूँ या भी आपके बुक में शायद नहीं रहेगा प्लस कौन सा ग्रुप है बोलो फिनाइल अभी ट्राइफिनाइल प्लस इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है एक्चुअली पता ना यस यस फास्फोरस के पास क्या है एक लोन पेयर पड़ा हुआ है लोन पेयर तो इसका नाम है ट्राइफिनाइल फॉस्फाइन क्या नाम है इसका प्लस आपको ना यहाँ तक खत्म हो गया आपका लिस्ट यहाँ तक ठीक है टेक्स्ट बुक का ट्राइफिनाइल फॉस्फाइन न्यूट्रल में ओके प्लस ये मॉलिक्यूल मालूम है आपको क्या है पीरीडीन तो इसको हम लोग लिखते हैं ओके ट्राइफिनाइल फॉस्फाइन ऐसे लिख सकते हैं या फिर ट्राइफिनाइल प्लस फिनाइल ग्रुप को हम लोग पीएच लिखते हैं अपन पीएच यस तो पीएच 3 पी ट्राइफिनाइल फॉस्फाइन हां प्लस पिरिडिन तो पिरिडिन को लिख सकते हैं लोग सिंपली पीवाई तो उसका शॉर्टकट में नाम से पीवाई तो इथिलीन नाम को इन लिखा पिरिडिन के लिए लिख के ले सकते लोग पीवाई या फिर उसका फार्मूला लिख सकते हैं व्हाट इज फार्मूला ऑफ पिरिडिन C5H5N बराबर ना चेक द फार्मूला C5H5N तो प्लस इस लिगेंड का नाम क्या है पिरिडिन न्यूट्रल है राइट पिरिडिन ओके प्लस ये सबसे इजी कोई भी आंसर देगा प्लस नाम मिथाइल डायमाइन अमाइन मिथाइल अमाइन राइट यू एक ही अमाइन है ना यस अमाइन यस ऐसा होता तो इथाइलामाइन बहुत बड़ा है तो ये यहां तक रुकते हैं वर्ड अल्काइलामाइन से लिख सकते हैं अल्कालामाइन ठीक है तो प्लस ये आपके सब हो गए कौन से लिगेंड्स न्यूट्रल ओके एनी डाउट हियर इन न्यूट्रल लिगेंड्स
डाउट आपको न्यूट्रल लिगेंड्स में यहाँ पे तो आपके टेक्स्ट बुक में सिर्फ चार ही है, कौन सा? ये चार, पहला चार, एक दो तीन चार, बस आगे के आपको सब जेडबल या नीट के लिए लगेंगे, ठीक है? और ये बहुत इंपॉर्टेंट आगे वाले भी। हाँ तो प्लस ये हो गया न्यूट्रल लिगेंड, ओके। प्लस अभी ना पॉजिटिव लिगेंड भी होते हैं, अभी आप बोलोगे पॉजिटिव लिगेंड कैसे होते हैं, ठीक है बताता हूँ। प्लस दो ही है तो उनका नाम, ओके, क्लास नेम ऑफ पॉजिटिव लिगेंड ऑलवेज एंड्स विद ईएम, यहाँ पे लिखता हूँ रूल में, नेम ऑफ पॉजिटिव लिगेंड ऑलवेज एंड्स विद ना, आपके बुक में एक भी पॉजिटिव लिगैंड नहीं है, इट इज ओनली फॉर अवेलेबल नीड। मतलब दो ही लिगैंड है पॉजिटिव लिगैंड, मैं आपको नाम बताता हूं। अब बोलोगे पॉजिटिव लिगैंड कैसे होगा, तो क्लास NH2 NH2 क्लास ये लिख रहा हूं आपको NH2 NH2 यस यस। क्लास अगर इसने एक प्रोटॉन एक्सेप्ट कर लिया, इस यहां पे एक प्रोटॉन एक्सेप्ट, इसी पे एक प्रोटॉन एक्सेप्ट किया, तो क्लास क्या बनेगा, NH2 NH3 प्लस। क्लास अभी ये एटम इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकेगा नहीं कर सकेगा, ये नाइट्रोजन नहीं करेगा ना, क्योंकि उसने ऑलरेडी किसको डोनेट किया, प्रोटॉन ले लिया उसने, H+ को डोनेट। प्लस देखो एक्चुअली ऐसा है, NH2 है ना, यहाँ पे पिछले डबल होगा बराबर। हाँ तो प्लस यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन पेयर है, सॉरी सिंगल बॉन्ड है नॉट डबल बॉन्ड, नहीं कर सकता मॉलिक्यूल क्या आपका, मॉलिक्यूल क्या, पूरा मॉलिक्यूल क्या है, पॉजिटिव है ना, प्लस चार्ज है। NH2, NH3, right? Okay, इसका नाम होता है प्लस। अगर आपने सीखा रहेगा आरडीआर किटन चैप्टर में NH2, NH2, anybody? Diamine. नहीं क्यों, चलो इसको हाइड्रोजन बोलते हैं, हाइड्रोजन नाम सुना है आरडीआर किटन में, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन फॉर्मेशन आरडीआर किटन का चालू है, अभी तक नहीं पहुंचा वहां पे, नो सर, नो प्रॉब्लम। The name with positive ligand always ends with IUM. Plus, एक दो ही ligand आपको बाहर करने positive वाले JWL need के लिए, और दूसरा है NO plus. Plus यहाँ पे plus charge है, तो class ये क्या ambivalent ligand है, तो class एक का एक के plus आ गया, तो दूसरे के पास क्या होगा, lone pair किसी के पास बचा रहेगा ना, या तो nitrogen या तो oxygen के पास, समझे आपको? Yes sir. किसी एक के पास lone pair होगा देने के लिए, तो class इस molecule का नाम है नाइट्रोसिलियम, क्या नाम इसका है, मैं थोड़ा नाम आपको बोला था, राइट? प्लस एनओ कैन बी न्यूट्रल लिगैंड, ठीक है आपको, एनओ कैन बी नाइट्रोसिल, देखो नाइट्रोसिल ये न्यूट्रल लिगैंड हो सकता है, या फिर एनओ कैन बी पॉजिटिव लिगैंड। प्लस वो कैसे पता चलता है मैं बताऊंगा, पता कैसे चलता है हम लोग नेक्स्ट टाइम देखेंगे, और अगर एनओ अगर पॉजिटिव है तो उसका नाम क्या होता है, नाइट्रोसिलियम। क्लास ये कुछ रूल्स हो गए, और रूल्स हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, डिस्कस करेंगे, और जैसे रूल खत्म होते क्लास बहुत कम रूल बचे हैं, देन विल सी द नॉमेनक्लेचर, हम लोग बहुत से एग्जांपल लेंगे, मतलब जितने पॉसिबल उतने सब एग्जांपल लेंगे, मोस्ट डिफिकल्ट टू डिफिकल्ट, एंड ये मतलब पूरा लॉजिक है, आपको एक बार लॉजिक समझ में आएगा तो आप कोई भी एग्जांपल आराम से बता सकते हो आईयूपीएन नॉमेनक्लेचर, ठीक है? तो नेक्स्ट लेक्चर कंप्लीट नॉमेनक्लेचर ऑफ कोऑर्डिनेट कंपाउंड, अभी हम लोग यहाँ पे रुकेंगे, कुछ पूछना है बिफोर आई लीव? Yes, any question? No?